बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब हम गहरी नींद में होते हैं तो हमारी बॉडी बहुत सुकून में होती है। कुछ लोग ऐसी हालत में खर्राटे लेते हैं और अगर कोई साथ सोया हो तो इसकी नींद खराब होती है, और जो खर्राटे नहीं लेता वो सोते हुए सांस तेजी से लेता है। जब हम सोते हैं तो सांस ऊंचा क्यों लेते हैं, क्या आपने कभी गौर किया है? अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें। जो आवाज़ हमारे सोने के बाद सांस लेने से आती है, इसकी बुनियादी वजह हवा की वाइब्रेशन है जो हमारी सांस लेने वाली नाली में से गुजरती है। आवाज़ की ऊंचाई हमारी सांस की नाली पर डिपेंड करती है। जितनी सांस की नाली पतली होगी, हवा की वाइब्रेशन इतनी ज़्यादा होगी, और कितनी तेज़ी से हवा गुजरेगी इस पर भी डिपेंड करता है। आप इसको म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की तरह भी समझ सकते हैं। जब हम सांस लेते हैं, हवा हमारे मुंह से फेफड़ों में जाती है जो हमारे लेनक्स रिब्स तक फैले हुए हैं। हवा की वजह से फेफड़ों में प्रेशर डिक्रीज हो जाता है और वो फूल जाते हैं। इस प्रेशर चेंज की वजह से हवा का रास्ता रुक जाता है और ये सांस को रोक सकता है, जिसके रद्द-ए-अमल में फेफड़े हवा बाहर निकाल देते हैं और प्रेशर खत्म हो जाता है। लेकिन जब हम जाग रहे होते हैं तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि हम बोलते वक्त भी सांस ले सकते हैं। जब हम सोए होते हैं तो फेफड़ों का रद्द-ए-अमल इतना मजबूत नहीं होता और फेफड़ों पर ज्यादा जोर लगता है, जिसकी वजह से ऊंची आवाज़ पैदा होती है। एक और वजह, जब हम अपनी आंखों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो तब भी फेफड़ों पर जोर पड़ता है, क्योंकि आंखों के मसल्स फेफड़ों के मसल्स को सपोर्ट करते हैं, जिससे सांस की नाली छोटी हो जाती है। जब सांस की नाली पतली होती है तो हवा तेज़ी से नाली में से गुजरती है, जिससे हवा ज़्यादा वाइब्रेट करती है और ज़्यादा आवाज़ पैदा होती है। सांस की नाली का पतला होने का मतलब है हम सांस जल्दी और कम ले रहे हैं। जागते हुए आम आदमी तकरीबन 1 मिनट में 14 से 15 दफ़ा सांस लेता है और सोते वक्त 15 से 16 बार सांस लेता है। जब हम सो रहे होते हैं तो हम कम ऑक्सीजन लेते हैं और कम कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करते हैं, क्योंकि बॉडी को वेंटिलेशन के लिए इतना ऑक्सीजन नहीं चाहिए होता जितना जागते हुए चाहिए होता है। अगर इंसान की ब्रीथिंग ट्यूब पतली हो जाए तो वो खर्राटे लेना शुरू कर देगा। ऐसा तब होगा जब आपकी सांस की नाली आम स्ट्रॉ के डायमीटर जितनी पतली हो जाएगी। इसकी वजह से ट्यूब में वाइब्रेट करेगी और साथ दूसरे टिश्यूज भी वाइब्रेट करेंगे और आवाज़ पैदा होगी। अगर आदमी की सांस की नाली मज़ीद पतली हो जाए तो इससे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपीनेस हो जाएगा और इंसान सोते वक्त सांस नहीं ले सकेगा। अगर इससे नींद आ भी जाए तो सांस रुकने की वजह से वो उठ जाएगा। इसकी फ़ौरन ट्रीटमेंट वज़न को कम करना है, क्योंकि ज़्यादातर मोटे लोगों को होती है। सांस की नाली के गिर्द एक्सेसिव फैट होने की वजह से सांस की नाली पतली हो जाती है। और दूसरी वजह, सोने से पहले ज़्यादा अल्कोहल पीना, क्योंकि अल्कोहल फेफड़ों के मसल्स को रिलैक्स कर देती है। अगर ये सब काम ना कर रहा हो तो इसका आखिरी हल कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मशीन है, जो सोते हुए सांस लेने में मदद करती है। अगर आपको ये मेरी इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।